ठंडी स्टार्ट होते ही बच्चे सर्दी जुकाम के शिकार हो जाते हैं। अगर आपका बच्चा भी सर्दी जुकाम से परेशान है तो इस तरीके से तेल बनाकर बच्चे का मालिश करिए, बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। इस तेल को बनाने के लिए आधा कप सरसों के तेल को अच्छी तरीके से पका लें। जब तेल अच्छी तरीके से पक जाएगा तो इसमें 4 क्यूब्स कपूर के डालेंगे और उसको मेल्ट कर लेंगे और तेल को गुनगुना कर लेंगे। जब तेल गुनगुना होगा तभी इसे बच्चे को मालिश करेंगे। अब तेल को बच्चे के चेस्ट पे, बच्चे के पीठ में, बच्चे के पैरों के पंजे में और आप चाहे तो इसको हाथों के हथेलियों में भी बच्चे के लगा सकती हैं, लेकिन जब भी बच्चे के हाथ के हथेलियों में इसे लगाइए, इसे अच्छी तरीके से ढक दीजिए जिससे कि बच्चा उंगलियों को मुंह में ना डाले।